الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعبد ربك حتى يأتيك اليقين وقال تعالى في مقام آخر وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. اللہ رب العالمین کا لاکھ لاکھ شکر اس کا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اسلام اور ایمان کی توفیق بخشی اور پھر یہ نیک توفیق بخشی کہ رمضان کے مہینے میں ہم روزے رکھے اور جو عبادات مطلوب ہے ہم سے ہم اپنی استطاعت کے مطابق ان ساری عبادتوں کو اللہ کی توفیق سے انجام دیے. اس موقع پر ہماری اور آپ کی بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اللہ کا شکر گزار بنیں، اللہ کی نعمتوں کی قدر کریں. اسلام اور ایمان یہ بہت بڑی نعمت ہے، اس سے بڑھ کر اس دنیا میں کوئی دولت ہے ہی نہیں. ذرا ایک لمحہ کے لیے سوچئے کہ اگر آج ہم بھی ان غیر مسلم ماحول میں پیدا ہوتے، غیر مسلم گھرانے میں پیدا ہوتے تو ہمارا کیا انجام ہوتا، ہمارا کیا حشر ہوتا، ہمارے ساتھ کیا ہوتا، آخرت میں ہمارے ساتھ کیا ہوتا. ذرا ایک لمحہ کے لیے سوچیں، اگر اس سوچ کے ساتھ ہم صبح و شام کریں یقیناً یہ ہماری تربیت کے لیے کافی، ہماری اصلاح کے لیے، ہماری سدھار کے لیے یہ بات کافی ہے کہ اللہ نے ہمیں اسلام کی توفیق دی ہے. اس رب نے ہمارے ساتھ بہت بڑا انعام کیا ہے، اگر وہ یہ نعمت نہ دیتا تو آج ہم بھی جا کر کسی پتھر کے سامنے سر پھوڑتے اور جا کر کے ایسے ہی رنگ پھینکتے، ایسے ہی جا کر کے خرافاتی کام کرتے. مگر اسلام کی نعمت وہ نعمت ہے. ذرا آج ہم اپنے آزو بازو میں دیکھ لیں، اپنے لباس کو دیکھ لیں، چہروں کو دیکھ لیں، کتنی نفاست ہے، کتنا امن ہے، کتنا سکون ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اسلام کی توفیق دی ہے. ذرا غیروں کے چہروں کو دیکھ لیجئے، کیا ان کے ہاں صفائی کا سسٹم ہے، کیا ان کے ہاں نفاست کا ماحول ہے، ان کے تہواروں میں کیسی بدتمیزی اور بدامنی کا ماحول پیدا کیا جاتا ہے وہ لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا ہے. مگر ہم مسلمان امن پسند ہیں، امن و امان کے ساتھ اپنے تہوار کو مناتے ہیں. ہمارے تہواروں میں دنگے نہیں ہوتے، ہمارے تہواروں میں ناچ گانے نہیں ہوتے، ہمارے تہواروں میں فساد نہیں ہوتے. اس امن کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اسلام کا پیغام کیا ہے، اسلام دین کون سا ہے. تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نعمت کی قدر کریں اور اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بن جائیں. اللہ تعالیٰ نے رمضان کا موقع دیا، بہت بڑی نعمت تھی، رمضان ہم سے رخصت ہو گیا. آج شوال کی پہلی تاریخ ہے، عید کا دن ہے، یہ شکر کا دن ہے، یہ ذکر کا دن ہے، یہ عبادت کا دن ہے، اللہ سے مانگنے کا دن ہے اور اللہ رب العالمین کی قربت کو پانے کا ذکر ہے. یہ دن معصیت اور فساد اور نافرمانی کا دن نہیں ہے، یہ حرمت والا دن ہے، یہ اسلام کے شعائر میں سے ہے. لہذا ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اس دن کا ہم احترام بجا لائیں. رمضان کے مہینے میں جو ہم نیکیاں کرتے تھے، عبادت کرتے تھے، چونکہ ہم مسلمان ہیں تو ایسا نہیں کہ صرف عبادت رمضان میں ہوگی، رمضان رخصت ہو گیا تو عبادت کا بوجھ ختم ہو گیا. رمضان کا یہ موسم، رمضان کا یہ مہینہ، یہ ہمارے لیے تربیتی کیمپ تھا، ہماری ٹریننگ ہوئی ہے تہجد کی، ہماری ٹریننگ ہوئی ہے قیام اللیل کی، ہماری ٹریننگ ہوئی ہے روزے کی، ہماری ٹریننگ ہوئی ہے، تربیت ہوئی ہے گناہ چھوڑنے کی، اپنی زبان کی حفاظت کی. ہر ہر قدم پر رمضان ہماری جسمانی، روحانی، دینی، ایمانی تربیت کرتا ہے.
उसका असर जिंदगी में जाहिर होना चाहिए। रमजान की रुखसत होने के बाद उस रमजान का असर हमारी जिंदगी में रमजान के बाद होना चाहिए। ऐसा ना हो कि हम रमजान में तो फज्र की नमाज पढ़ते थे, बाजमात नमाज की पाबंदी करते थे, और रमजान रुखसत हो गया तो हम नमाजों को छोड़ दें, मस्जिदों को छोड़ दें, तो ऐसी इबादत अल्लाह ताला के कबूल नहीं होती। कबूलियत के कुछ असबाब हैं, कुछ पहचान है, कुछ निशानियां हैं। अगर रमजान में जो हम इबादत कर रहे हैं, रमजान के बाद भी फराइज की पाबंदी कर रहे हैं, अल्लाह की बंदगी कर रहे हैं, नमाज की पाबंदी कर रहे हैं, ये इस बात की निशानी है कि हमारी इबादतें कबूल हो रही हैं। और अगर हमने रमजान में रोजे रखे, नमाज पढ़े, तरावी की नमाज पढ़े, लेकिन रमजान रुखसत हो गया, ईद के ही दिन मुसलमान जोहर की नमाज में गायब है, ईद ही के दिन फज्र की नमाज में गायब है, असर की नमाज में गायब है, ईशा की नमाज में गायब है, ये इस बात की निशानी है कि हमने इबादत जो की है उस इबादत में जो इखलास की रूह होनी चाहिए, अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की रजा को पाने का जो सबब होना चाहिए, वो हमारी इबादत उससे खाली थी। वअबुद रब्बक हत्ता यातियकल यकीन, अल्लाह तबारक व तआला कह रहा है, ए नबी हुक्म दे रहा है, लेकिन ये हुक्म सारे लोगों के लिए, अपने रब की बंदगी कीजिए, इबादत कीजिए यहां तक कि मौत आ जाए। इबादत का ये बोझ, इबादत का ये हुक्म, ये जिंदगी के आखिरी लम्हात तक है, आखिरी सांसों तक है। हमारी जिंदगी का ही मकसद है कि हम अल्लाह ताला की इबादत करें। वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने जिन्नातों और इंसानों को सिर्फ अपनी बंदगी के लिए पैदा किया। इस रुए जमीन पर बहुत सारी अल्लाह की मखलूकात है, मगर अल्लाह तबारक व ताला उनसे क़यामत दिन हिसाबो किताब नहीं लेगा। जजा और सजा का निज़ाम उन पर नहीं है। दरख्त है, ये साया है, ये धूप है, ये जमीन है, ये आसमान है, ये सूरज और सितारे, ये पहाड़ है, ये दरिया, पूरी मखलूक क़यामत दिन अल्लाह ताला इनसे हिसाबो किताब नहीं लेगा कि इनके लिए जन्नत है, इनके लिए जहन्नम है। मगर अल्लाह की सारी मखलूकात अल्लाह के लिए सजदा करती है, अल्लाह की सारी मखलूक अल्लाह की इबादत करती है, उसकी तौहीद के नगमे गाती है, उसकी तस्बीह बयान करती है। सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ض, युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्ض। कुरान करीम की मुख्तलिफ आयत इस मज़मून पर है कि जमीन व आसमान की सारी मखलूक, जमीन व आसमान की सारी मखलूक, पूरी कायनात अल्लाह के लिए सजदा करती है, अल्लाह की तस्बीह बयान करती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में बैठे थे, अबू ज़र गफारी से पूछा, जानते हो सूरज कहां जा रहा है? कहा मुझे नहीं मालूम है, अल्लाह उसके रसूल ज्यादा बेहतर जानते हैं। कहा यह सूरज जा रहा है, जा रहा है, ये अर्श के नीचे जाके अल्लाह का सजदा करता है। कयामत दिन सूरज से नहीं पूछा जाएगा, जजा और सजा का निजाम नहीं कायम होगा, मगर हम इंसानों और जिन्नातों से जरूर पूछा जाएगा, जन्नत और जहन्नम का फैसला हम ही लोगों के लिए होगा। तो हमारी जिम्मेदारी कितनी बढ़ जाती है कि अल्लाह ताला की बंदगी इबादत करें। तो अमले सालेह करना, और अमले सालेह की बड़ी तफसील है, अल्लाह की इबादत, नमाज की पाबंदी, रोजे की पाबंदी, जकात की पाबंदी, हज की पाबंदी, सदकात और खैरात की पाबंदी, ये हुकूकुल्लाह से मुताल्लिक है, हुकूकुल इबाद से, वालदेन की इताअत और पैरवी, बीवी के साथ अच्छा सलूक, बच्चों के साथ अच्छा सलूक, पड़ोसियों के साथ अच्छा सलूक, और रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक, समाज और मुआशरे के लोगों के साथ अच्छा सलूक, ये अमले सालेह, और हमें इसके करने का मुकल्लब बनाया गया। और इसका फायदा क्या होगा कि अगर हम अल्लाह की बंदगी करेंगे और अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करेंगे, इसका फायदा क्या होगा? हमें नेक तौफीक मिलेगी, बंदा ठान ले करना है तो करके रहेगा, लेकिन अगर उसने दिल में ठान लिया कि फजर की नमाज नहीं पढ़ना है, वो नहीं पढ़ेगा। अब रमजान को देख लीजिए, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وان الله لمع المحسنين, अल्लाह ताला फरमाता है, कहा जो लोग मेरे दीन की राह में कोशिश करते हैं, मुजाहदा करते हैं, अनथक कोशिश करते हैं, हम उन्हें तौफीक देते हैं। अल्लाह ताला क्या कह रहा है? जो मेरे दीन की राह में मेहनत करते हैं, मशक्कत करते हैं, मुजाहदा करते हैं, अनथक कोशिश करते हैं, दीन के लिए थकते हैं, हम उन्हें नेक काम की तौफीक देते हैं, नेकियां उनके लिए आसान बना देते हैं। भाई रमजान आया, आप देखिए 15 घंटे 14 घंटे मौसम की तब्दीली के साथ 17 घंटे आदमी को खाना पीना छोड़ना है कोई मामूली बात है?
आदमी रोजा नहीं रखता, 3-4 लीटर दिन भर में पानी पी लेता है, लेकिन एक कतरा आदमी पानी नहीं पीता, ये तौफीक है रब की। रोजा रख करके आदमी ज्यादा कुरान पढ़ता है, ये तौफीक है रब की जानिब से, ये हिदायत है रब की जानिब से, ये आसानी है नेकी। अल्लाह तबारक व तआला यही कह रहा है कि जो मेरी राह में मेहनत करते हैं, अनथक कोशिश करते हैं, मैं उन्हें तौफीक देता हूं। माह रमजान में हम ईशा के बाद एक घंटा सवा घंटा डेढ़ घंटा खड़े होते थे, तरावी पढ़ते थे, और फज्र से एक घंटा पहले बेदार हो जाते थे। ये इस बात की निशानी है कि हम जो करना चाहें करके दिखा सकते। तो रमजान के बाद हम क्यों नहीं ईशा के फज्र से पहले बेदार हो सकते हैं? तो इसका मतलब यही हुआ कि हम सेहरी के लिए तो बेदार हो सकते हैं, खाने के लिए तो बेदार हो सकते हैं, लेकिन नमाज फज्र के लिए बेदार नहीं हो सकते, ये तो मतलब होगा। तो अल्लाह तबारक व ताला की बंदगी, इबादत, अमले साले, नेक आमाल करने का एक बड़ा फायदा ये होगा कि जब आदमी नेकी करता है, अल्लाह की रजा की तलाश में रहता है, अल्लाह ताला उसको नेकी के कामों में उसको लगाता है, उसको तौफीक देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सुनन तिर्मिज़ी वगैरह की सही रवायत है कि अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जब अल्लाह ताला किसी बंदे के साथ खैर चाहता है तो उसे इस्तेमाल करता है। कहा इस्तेमाल करने का मतलब क्या है? कहा उसे नेक अमल की तौफीक देता, मरने से पहले नेक तौफीक देता है, अमले साले की तौफीक देता है। बंदा नेक काम करता है, नेकी पर इस्तेकामत इख्तियार करता है, डटा रहता है, तो नेक तौफीक मिलेगी कब? जब हम रब की रजा के लिए और अल्लाह की बंदगी के लिए अपनी तरफ से तैयार होंगे, मेहनत करेंगे, मुजाहिदा करेंगे, अनथक कोशिश करेंगे, अल्लाह ताला तौफीक देगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे इकराम को इसी बात की ताकीद की है कि दीन पर मजबूती से जमे रहो। एक सहाबी आए और उन्होंने सवाल किया, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक ऐसी कोई बात बता दीजिए इस्लाम की कि मैं आपकी बात कभी किसी से पूछूं ना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे, कुल आमंतु बिल्लाह सुम्म इस्तकिम, कहो मैं अल्लाह पर ईमान लाया, फिर उसी पर डट जाओ, उसी पर जम जाओ, यानी दीन पर मजबूती से कायम हो जाओ, बदअमली के शिकार ना हो जाओ, दीन को मत छोड़ो, अल्लाह की बंदगी को मत छोड़ो, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करते रहो, दीन पर जमे रहो। इसके बहुत सारे फवायद और इसके बहुत सारे फजाइल हैं कि इंसानी जिंदगी में नेक आमाल के कितने अच्छे असरात होते हैं। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, मन आमिल सालिहम मिन ज़करिन अव उन्था वहुवा मुमिन, कहा जो ईमान की हालत में नेक अमल करे, चाहे मर्द हो या औरत, यानी ईमान लाया और ईमान लाने के बाद वो अच्छा काम कर रहा है, नेक अमल कर रहा है, अल्लाह की इबादत कर रहा है और बंदों के हुकूक अदा कर रहा है, अल्लाह तबारक व तआला कह रहा है, फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, हम उसे पाकीज़ा जिंदगी अता करेंगे, बेहतरीन जिंदगी अता करेंगे, वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून, और हम उसे बेहतरीन बदला देंगे, अजरो सवाब देंगे, उससे बढ़कर जो वो काम कर रहा था, यानी जो अमल कर रहा था उससे बढ़कर अल्लाह ताला अजरो सवाब अता करेगा, जन्नत में दर्जा और मकाम अता करेगा। और अगर आदमी अल्लाह की इबादत ना करे, दीन से मुंह मोड़े, अल्लाह को भूल जाए, सोचिए अल्लाह ने कितनी नेमतों से नवाजा है। हम तो शिकायत तो बहुत करते हैं, मगर एक लम्हा तन्हाई में बैठकर गौर कीजिए, यह आंख की नेमत कोई मामूली नेमत है? यह कान की नेमत कोई मामूली नेमत है? हाथ की नेमत कोई मामूली नेमत है? जरा एक लम्हा के लिए सोचिए, अगर जिस्म की एक हड्डी फ्रैक्चर हो जाए, जिंदगी अजीरन बन जाती है, आदमी चलना फिरना मुश्किल हो जाता है, पेशाब पाखाना करना उसके लिए दुश्वार हो जाता है, एक हड्डी जिस्म की अगर फ्रैक्चर हो जाए, चाहे हाथ की या पैर की या कहीं किसी हिस्से की, अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ने कितनी नेमतों से नवाजा है, यह आंख की नेमत, यह हाथ की नेमत, सेहत की नेमत, इस्लाम की नेमत, तौहीद की नेमत, तरह तरह की नेमतों से अल्लाह ने मालामाल किया है। ये तकादा करता है कि अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बन जाए। और शुक्रगुजारी की सबसे बड़ी बुनियाद अल्लाह की तौहीद को मजबूती से थामे रखना और नमाज की पाबंदी करना है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर मुजाहिदा करते थे, प्यारे नबी अलैहिस्सलाम किस कदर रब की इबादत करते थे, रातों रात जागते थे, क़यामुल लैल करते थे और इतनी तवील इबादत करते थे, आपके पांव मुबारक सूज जाया करते थे, वर्म आ जाया करता था, फूल जाता था। सहाबे कराम आपसे कहते थे कि आप इतनी बड़ी इबादत क्या करने की जरूरत है, आप अल्लाह के रसूल हैं, कब इबादत कीजिए,
आपका पैर सूज जा रहा है, इतना थकने की क्या जरूरत है आपको, आप तो बख्शे बख्शाए। मगर प्यारे नबी का जुमला तो सुनिए, हम और अपना मुहासबा करें, हम सर से लेके पैर तक गुनाहों में डूबे हुए हैं, पूरी जिंदगी गुनाहों से लथपथ है, लेकिन मगफिरत की फिक्र बहुत कम है। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की शुक्रगुजारी देखिए क्या कह रहे, कहा कि क्या मैं अपने रब का शुक्रगुजार बंदा ना बन जाऊं। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम फज्र की नमाज पढ़ के घर में आते और क्या कहते, लाओ कुछ नाश्ता, लाओ कुछ खाने के लिए लाओ। उम्मुल मोमिन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला कहती है घर में कुछ नहीं है। आज हमारे घरों में साला साला साल का राशन भरा पड़ा हुआ है, अकाउंट में इतना खजाना अल्लाह ताला ने नवाज दिया है कि आदमी साल भर मेहनत ना करे तो बहुत सारे लोग समाज के 80% लोग घर बैठे खा सकते हैं, गरीब लोग भी है उसका इनकार नहीं है। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम घर में दाखिल हुए कहा कुछ नहीं है। प्यारे नबी क्या कहते, नीयत खाने की थी लेकिन चूंकि अब खाने को नहीं है, मैं आज मेरा दिन रोजे से है, मैं रोजा रखूंगा, शुक्रगुजारी देखिए। दूसरे दिन आप आए, हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला कहती कि कुछ हलवा आया बाजू से, पड़ोसी के घर से कुछ सामान आया खाने के लिए। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं मैं तो रोजे था लेकिन चूंकि खाना आया तो मैं खा लेता हूं। तो हमारी जिंदगी में नवाफिल की पाबंदी होनी चाहिए, ये शुक्रगुजारी की निशानी। तो हम नेक काम करेंगे, अमले सालेह करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला पाकीज़ा जिंदगी दुनिया में अता करेगा, अमन व अमान अता करेगा, सुकून अता करेगा। और अगर हम अल्लाह ताला की बात नहीं करेंगे जिंदगी जहन्नम बन जाएगी, अजीरन बन जाएगी। अल्लाह ताला फरमाता है वमन अअरद अन ज़िक्री फइन्न लहू मईशतन ज़नका वनहशुरहू यौमल क़ियामति अमा, कहा जो मेरे जिक्र से मुंह मोड़ेगा, मेरी इबादत और बंदगी से एराज करेगा, मैं उसकी जिंदगी को तंग कर दूंगा। ये अल्लाह ताला का ऐलान है, ये अल्लाह ताला कुरान करीम में बयान फरमा रहा है। और क़यामत दिन उसको मैं अंधा उठाऊंगा, दुनिया में देखने वाला था लेकिन क़यामत के दिन उसको अंधा उठाया जाएगा। क्यों? इसलिए कुछ दुनिया में आँख मिली थी, नेमत मिली थी, लेकिन वो अपनी आँख से अल्लाह की निशानियों को देखा नहीं, उसकी तस्दीक नहीं की, उस पर ईमान नहीं लाया और उसको हक नहीं जाना। तो दुनिया में देखने वाला था लेकिन आखिरत में अंधा उठाया जाएगा। नेक अमल करने से अल्लाह का तकर्रुब हासिल होता है, नेक अमल करने से, अमल सालेह करने से जन्नत मिलती है, नेक अमल करने से गुनाह माफ़ होते हैं। आदमी रुजू करे गुनाह माफ़ होते हैं, नमाज पढ़े गुनाह माफ़ होते हैं, सदका करे गुनाह माफ़ होते हैं, ज़कात दे गुनाह माफ़ होते हैं, रोज़ा रखे गुनाह माफ़ होते हैं, क़ियामुल लैल करे गुनाह माफ़ होते हैं, हज करे उमरा करे गुनाह माफ़ होते हैं। नेक काम करने का एक फ़ायदा ये है कि बंदे के गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इसी तरीके से इंसान हर किस्म के खसारे से महफूज रहता है। वल असर इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر। अल्लाह ताला यहाँ पे चार उसूल बताया है, का कसम है जमाने की सारे इंसान खसारे में है, नुकसान में है, सिवाय चार ऐसी सिफात के हामिल लोग जो खसारे समझ सकते हैं। कहा जो ईमान लाए, अमल साले के, अमल साले अगर नहीं है इंसान खसारे में, नुकसान में, दुनियावी एतबार से, दीनी एतबार से, उखरवी एतबार से, हर एतबार से खसारे में। तो अल्लाह ताला कहा सारे इंसान खसारे में है, मगर वो खसारे से बचे हैं जो ईमान लाए, अमल साले किए और जो हक की वसीयत किए और सब्र की वसीयत किए। ऐसे चार किस्म के लोग खसारे और नुकसान के सौदे से महफूज हैं। नेक काम करने से, अच्छे आमाल करने की वजह से, अमल साले की वजह से अल्लाह ताला मकबूलियत आम कर देता है, हमारे ताल्लुक से लोगों के दिलों में मोहब्बत पैदा कर देता है। इन्नल लदीन आमनु व आमिलुस सालिहात सयजअलु लहुमुर रहमानु उद्दा। अल्लाह ताला फरमाता है जो ईमान लाए, अमल साले किए, हम उनके दिलों में लोगों की मोहब्बत डाल देते, लोग उनसे मोहब्बत करें। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं कि जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत करता, जिब्रील को बुलाता, कहा देखो फला बंदा है, मैं उससे मोहब्बत करता, तुम भी उससे मोहब्बत करो। और जिब्रील को जब पता चलता तो वो आसमान में ऐलान कर देते, और फिर वो मकबूलियत जो आसमानों में है, अल्लाह ताला वो मकबूलियत आसमानों से जमीन में उतार देता है। नेक काम करने का एक फायदा ये दुनिया के अंदर अल्लाह ताला बदला देता है कि आदमी नेकी करेगा, अमले सालेह करेगा, उसके दिल, उसके मुताल, उसकी मोहब्बत लोगों के दिलों में डाल देगा। आज हमारे यहां अमल की कमी है, अमली कोताही है, बदअमली है, इसीलिए तो हमसे लोग नफरत करते, इसीलिए तो हमसे लोग मोहब्बत कम करते हैं। तो ये दलील है कि हम अगर अल्लाह के दीन पर चलेंगे, अमले सालेह करेंगे,
हमारे मुतालिक लोगों के दिलों में अल्लाह ताला मोहब्बत डाल देगा और अमले साले नहीं होगा, ज़मीन तंग हो जाएगी, दुश्मनों का गलबा होगा और फिर मासियत और गुनाह की वजह से इंसान तारीकी और अंधेरे में चला जाएगा, ईमान की रोशनी उस बुझती चली जाएगी और फिर जालिम लोगों को की हुक्मरानी होगी, जालिमों का जुल्म आम होगा और गुनाहों के मफादित कितने हैं ये एक अलग मौजू है। बहरहाल गुफ्तगु तवील ना हो, मुख्तसरन अल्लाह ताला ने ये ज़िंदगी दी है, ये वक्त बड़ी तेज़ी से भाग रहा है, अभी रमज़ान आया ख़त्म हो गया और ये शव्वाल का महीना शुरू हो गया, अभी ये भी भागेगा, तेज़ी से गुजर जाएगा, नया साल आ जाएगा, ज़िंदगी पिघल रही है बर्फ़ की तरीके से, हम अपनी मौत से हर रोज़ करीब होते चले जा रहे हैं, ये ज़िंदगी बड़ी मुख्तसर है, आखिरत की तैयारी के लिए जन्नत को हासिल करने के लिए हम कुर्बानी दें, मुजाहदा करें, नेक काम करें। ये 60 साल ज़िंदगी याद रखो अल्लाह के बंदो, ये 60 साल ज़िंदगी ये जन्नत हासिल करने के लिए बहुत मुख्तसर है, बहुत थोड़ी। हमारे असलाफ ने इस जन्नत को हासिल करने के लिए कितनी कुर्बानी दी है, माल की कुर्बानी, वक्त की कुर्बानी, जान की कुर्बानी दे दी है इस जन्नत को हासिल करने के लिए। लिहाजा अल्लाह ने अहले ईमान के लिए, नेक बंदों के लिए इतनी आलीशान जन्नत तैयार कर रखी है, उसकी तड़प हमारे दिलों में होनी चाहिए, उसको हासिल करने की फिक्र होनी चाहिए, जज्बा होना चाहिए। और अगर आदमी के दिल में जन्नत पाने की तड़प हो, जज्बा हो, शौक हो, उसे वो नींद सुलाएगी थोड़ी कि वो नींद से सो जाए और गाफिल हो जाए, वो खेल कूद में नहीं रहेगा, हलालो हराम की तमीज़ करेगा, दुनिया की मार्केट में और तजारत में, बिजनेस में और दुनिया की हाहू में मसरूफ नहीं होगा। उसका एक मिशन है कि हमें इस दुनिया में भेजा गया है इतने कमल करने के लिए, आखरत की तैयारी के लिए, जन्नत को हासिल करने के लिए। तो ज़िंदगी बड़ी मुख्तसर है और ये ज़िंदगी जब ख़त्म हो जाएगी तो ये चांस दोबारा नहीं मिलेगा हम दोबारा दुनिया में आए और नेक काम करें, मौका नहीं मिलेगा। तो हम होशियारी ये है कि हम अपनी ज़िंदगी के मकसद को समझें और नेक काम करते रहें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको, आप सबको नेक अमल की तौफीक अता फरमाए, दुनिया में जब तक जिंदा रखे इमारत तौहीद पर कायम रखे, हमें जो बीमार है अल्लाह ताला शिफाए कामिल अता फरमाए, जो परेशान अल्लाह ताला उनकी परेशानी को दूर फरमाए, जो कमज़ोर अल्लाह ताला उनकी कमज़ोरी को दूर फरमाए, जो तंगदस्त अल्लाह ताला अपने फजल व करम से उनकी तंगदस्ती को दूर फरमा दे, और जिन जो मसाइल से दो चार हैं अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात को परेशानी को दूर फरमाए, जो हमसे रुखसत हो गए मुसलमान, हमारे वालिदैन, हमारे रिश्तेदार, हमारे दोस्त अहबाब, अल्लाह ताला उन सारे मोमिन मुर्दों की मगफिरत फरमाए और उनकी कब्र को नूर से भर दे, करवर करवर जन्नत नसीब फरमाए, और हम सबको, आप सबको और सारे मुसलमानों को अदाब कब्र से बचाए, दज्जाल के फितने से बचाए और जहन्नम की आग से बचाए, और हम सब हमारी सारी बातों को कबूल फरमा लें, रोज़े को कबूल फरमा लें, तिलावत को कबूल फरमा लें, सदकात व खैरात को कबूल फरमा लें, और हमारी तरावी और क़याम को कबूल फरमा लें। हमने जो भी रमज़ान में किया है अल्लाह ताला हमारी कमज़ोरियों को मत देख, हमारी कोताहियों को मत देख, बस तू अपने फजल व करम से हमारी इबादतों को, हमारी नेकियों को कबूल फरमा ले। या रब्बुल आलमीन हमारे इस मुल्क में अमन व अमान अता फरमा, यहाँ के लोगों को सुकून और अमन की ज़िंदगी अता फरमा, और हमको आफियत वाली ज़िंदगी अता फरमा, और ज़ालिमों को जुल्म से हम सब की हिफाजत फरमा। जहाँ भी जुल्म हो रहा है अल्लाह ताला ज़ालिम को हलाक कर दे, उसके सर को फोड़ दे और उसके हाथ को तोड़ दे, और मजलूमों की अल्लाह ताला तू अपने फजल व करम से और अपने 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 रहम से अल्लाह ताला उनकी तू मदद फरमा, और जो मरीज़ है अल्लाह ताला उनको शिफाए कामला अता फरमाए, और जिनके घरों में बहन और बेटियां मौजूद हैं और उनके रिश्ते और शादी के मसाइल से परेशान हैं, अल्लाह ताला उनकी शादी का मामला आसान फरमा दे, और जो नौजवान हैं और शादी से महरूम हैं और उनकी शादी नहीं हो रही, अल्लाह ताला अपने फजल व करम से उनके मसाइल को हल फरमा दे और उनकी शादी का बंदोबस्त फरमा दे। हमको हर किस्म की परेशानी से बचा, बीमारी से बचा, कर्ज़ के बोझ से बचा। अल्लाह ताला तू हमारी दुआओं को कबूल फरमा ले, हमारे जिक्र को कबूल फरमा ले, हमारी सारी मेहनतों को तू कबूल फरमा ले, और क़यामत के दिन हर किस्म की रुसवाई और हर किस्म की परेशानी से हमारी हिफाजत फरमा, और प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्त से हमें हौज़े कौसर का जाम नसीब फरमा, और हश्र की परेशानी से हमारी हिफाजत फरमा, और जन्नतुल फिरदौस में हम सबको दाखिला नसीब फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अकुल कौली हादा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहुल गफूरुर रहीम, व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व सल्लम तस्लीमन कसीरा, व अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।